તાજા સમાચાર તમારી ભાષામાં મેળવવા માટે ડાઉનલોડ કરો ગુજરાતી મિડ ડેની એપ આપ સૌને આંતરરાષ્ટ્રીય યોગ દિવસની શુભકામનાઓ પાઠવું છું વિશ્વ નેતા અને આદરણીય વડાપ્રધાન શ્રી નરેન્દ્રભાઈ મોદીએ આપણી સંસ્કૃતિની દૈન યોગને સમગ્ર વિશ્વમાં ઓળખ અપાવી છે વિશ્વ આખું આજે એકવીસમી જૂને યોગમય બન્યું છે આજે યોગ માટે આપણી સાથે નડાબેટના ઝીરો પોઈન્ટ ભારત પાકિસ્તાન બોર્ડર ઉપર મોટી સંખ્યામાં સહભાગીઓ અને રાજ્યભરમાં વિવિધ સ્થળોથી જોડાયેલા સૌ સૌને નિરામય જીવનની શુભકામનાઓ પાઠવું છું વડાપ્રધાન શ્રીએ તમામ દેશ ધર્મ નાત જાત લોકોને યોગાભ્યાસ માટે પ્રોત્સાહિત કર્યા છે दुनिया को संदेश है कि योग पूरी मानवता के लिए स्वास्थ्य के लिए और शांति के लिए है तो ये पूरी दुनिया में स्वास्थ्य और शांति का संदेश दाये इसलिए अंतरराष्ट्रीय बॉर्डर पर आज योग का माननीय मोदी साहब तो पूरी दुनिया को योग से जुड़ना चाहते हैं पर राज्य सरकार ने राज्य सरकार ने बॉर्डर पर कार्यक्रम करने का मतलब टूरिज्म को बढ़ाया जाए और एक संदेश की सबको योगी और फौजी बनना है सबको हर भारतीय को योगी और फौजी बनाए और राष्ट्र भक्ति की भावना सबके अंदर पैदा हो इस भाव से भी ये बॉर्डर पर कार्यक्रम ये पहली बार भारत पाकिस्तान की बॉर्डर पे ऐसा प्रोग्राम हुआ है मगर ये प्रोग्राम आज तक कभी हुआ नहीं अच्छा प्रोग्राम किया और मुख्यमंत्री के आयोजन के ऐसे मुख्यमंत्री भूपेंद्र भाई ने अच्छा प्रोग्राम किया उसमें पब्लिक भी बहुत आई है और बहुत सारे एरिया से आई है गुजरात में से बहुत जगह से आई है योग करने से कितना फायदा योग करने से शरीर के अंदर पूरी ऑक्सीजन लेवल बढ़ जाती है और करने, योग करने से कोई भी रोक आता नहीं है बहुत ही अच्छा हुआ है हम हम हमारी टीम के साथ आए और सबको बहुत ही अच्छा रहा है और योग योग के जो फायदे वो सबको हम वो जन जन के जन जन में पहुँचे उस उसी के लिए ये सब प्रोग्राम किया है तो वो हमें बहुत ही खुशी है कि योग घर घर तक पहुँचे और सबको उसके फायदे मालूम चले तो बस यही में, हमारा उद्देश्य है तो वो उद्देश्य आज बहुत ही अच्छा पार हुआ उसके लिए धन्यवाद સબસ્ક્રાઈબ કરો ગુજરાતી મિડ ડે બેલ આઈકોન પર ક્લિક કરીને મેળવો તમામ વિડીયોના ડાયરેક્ટ નોટિફિકેશન